Hello, welcome to Weapon Singh Academy. We are discussing permutation, and in previous lecture we have discussed about arrangement of n different things and arrangement of n things in which few things are similar type. So just needed some practice on the previous formula what we had discussed. Few questions we had already discussed, few more questions we will discuss today. So let me revise in just 1 minute what we had learned in the last class. In last class we learned that n different things can be arranged in a row in n factorial way, right? And if out of n different things, n things, if p things are of one kind, q things are of second kind, and r things are of third kind, then total number of arrangement h n factorial divided by p factorial, q factorial, r factorial. Few questions we have discussed on the basis of this yesterday, but let me discuss some more questions so that this concept will be perfect, because this is the fundamental basic things and you must understand it well so that you can develop your concept towards the permutations and use your permutation when and where it can use. So aaj हम इस फॉर्मूला पे थोड़ा और सवाल करते हैं और एक क्वेश्चन कुछ क्वेश्चन लेते हैं. हाउ मेनी डिफरेंट वर्ड्स कैन बी मेड फ्रॉम द लेटर्स ऑफ द फॉलोइंग वर्ड, words can be with or without meaning. So the first one is, say, I am writing a chun chun. The second word I am taking here is engineering. Some more example I can take, but let me discuss this chun chun. First I am going to discuss this chun chun. In chun chun, how many letters are there? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. But all of them are repeating itself. C repeating here, A is repeating here, U is also twice, A is also twice. So out of it, the number of arrangement, number of words will be 8 factorial divided by 2 factorial, and 2 factorial. So we can write 8 factorial divided by 2 factorial whole square, or 2 factorial is 2 into 2 into 2 into 2, right? So that can be also written as 7 factorial divided by 2, or you may calculate this, whatever thing will come, that will be answer. But this is the pattern to write the answer of the question. ये तरीका है जिस तरीका से हम इस क्वेश्चन का आंसर लिख सकते हैं. इंजीनियरिंग क्या है? इंजीनियरिंग में कितने वर्ड्स हैं? लेट मी डिस्कस दिस. ए 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 11 वर्ड है. इस 11 में 11 वर्ड में ई 3 बार है, एन 3 बार है, आई 2 बार है और जी भी 2 बार है. तो अरेंजमेंट कितनी होगी? द नंबर ऑफ अरेंजमेंट विल बी 11 फैक्टोरियल डिवाइडेड बाय 3 फैक्टोरियल, 3 फैक्टोरियल, 2 फैक्टोरियल एंड 2 फैक्टोरियल. दैट विल बी आंसर ऑफ दिस क्वेश्चन. 11 फैक्टोरियल डिवाइडेड बाय 3 फैक्टोरियल, 3 फैक्टोरियल, 2 फैक्टोरियल, 2 फैक्टोरियल. चलिए थोड़े से और एक दो एग्जांपल लेते हैं और देखते हैं क्या हो सकता है. जैसे अलाहाबाद,
फैक्टोरियल और इन है दो बार तो टू फैक्टोरियल। इसी तरह से अगर अगला वर्ड मैं ले लू मिसिसिपी, मिसिसिपी बताओ क्या होगा, इसमें कितने वर्ड है, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 अगेन 11 फैक्टोरियल, इसमें एस कितनी बार है 4 तो 4 फैक्टोरियल, आई कितनी बार है 4 4 फैक्टोरियल और कुछ पी दो बार है तो 2 फैक्टोरियल। इस तरह से आप इन वर्ड्स का अरेंजमेंट कर सकते हैं, मतलब अगर सिमिलर टाइप के वर्ड्स होंगे तो उतने फैक्टोरियल से डिवाइड करना पड़ेगा, अगर सिमिलर टाइप के वर्ड नहीं होंगे तो आपको डिवाइड करने की जरूरत नहीं है, राइट। सो इन ऑल केसेस यू कैन डू दैट एंड ऑन द बेसिस ऑफ दिस वी विल बी एबल टू एनालाइज ऑल दिस थिंग्स और हम इस तरीके से सॉल्व कर सकते हैं, जब भी रिपीटेशन होगी तो हम कर सकते हैं इस तरह का, और इसमें कई सारे क्वेश्चंस बन सकते हैं। जैसे हम ये कहें कि एक वर्ड और लेते हैं, इसके बाद एक क्वेश्चन लेते हैं बड़ा इंटरेस्टिंग सा, JAMMU जम्मू, क्या होगा इसका अरेंजमेंट, कितने वर्ड्स हैं, 1 2 3 4 5 5 फैक्टोरियल डिवाइडेड बाय 2 फैक्टोरियल। अगर छोटा ये संख्या है तो आप कैलकुलेट कर सकते हैं, अगर बड़ा है तो आंसर इसी तरीके से लिख सकते हैं, तो आंसर हो गया 60, इस तरीके से आप लिख सकते हैं। ये तरीका है और इसका एप्लीकेशन भी बहुत है। अब आप सोच रहे होंगे कि इसका एप्लीकेशन क्या क्या हो सकता है, कई सारे एप्लीकेशन हो सकते हैं, आज आपको एक एप्लीकेशन अभी बताते हैं शुरुआत में। और ये क्वेश्चन बड़े इंपॉर्टेंट है, कई बार सिविल सर्विसेज के एग्जाम तक में भी पूछा गया, अलग अलग कॉम्पिटिशन में पूछा गया है, बड़ा इंटरेस्टिंग सा क्वेश्चन है, देखते हैं कि ये क्वेश्चन क्या कह रहा है, ठीक है। ये आई होप समझ गए होंगे आप, क्वेश्चंस का एक एप्लीकेशन ये है, क्वेश्चंस लाइक दिस, ये द फॉलोइंग फिगर सर्च द पैरेलल एंड परपेंडिकुलर नोड्स, पैरेलल एंड परपेंडिकुलर रोड्स, परपेंडिकुलर रोड्स क्रॉस ईच अदर, ईच अदर एट इक्वल डिस्टेंसेज, डिस्टेंसेज, ठीक है। फिगर ये है, फिगर ये है और इसमें ये लिखो 1 2 3 सब बराबर बराबर दूरी पे। एक आदमी ए से बी पर जाना चाहता है, ए से बी पर जाना चाहता है थ्रू द शॉर्टेस्ट पाथ, अ पर्सन वांट्स टू गो फ्रॉम ए टू बी via shortest path how many such path are possible one of the path indicated in the figure, one of the path indicated in the figure. What is that indicated? Indication is start from here, go to this place, then this place, then this place, then like this, you know, say like this, and then like this, and then like this. One of the path is marked here in the question, and आपको बताना है कि कितने शॉर्टेस्ट पाथ हो सकते हैं, कितने शॉर्टेस्ट पाथ हो सकते हैं, राइट। ये क्वेश्चन है और इस क्वेश्चन को सॉल्व करना है। आपके पास कोई आइडिया इस क्वेश्चन को सॉल्व करने का? हमने अपने टीचिंग कैरियर में जितने भी लोगों से ये सवाल पूछे हैं किसी ने सही से जवाब नहीं दिया, न तो
स्टूडेंट्स, न तो किसी टीचर ने। ये क्वेश्चन सिविल सर्विसेज में पूछा गया है, अलग अलग कंपटीशन में भी पूछा गया है, लेकिन इस क्वेश्चन का सही जवाब पहली बार अभी किसी ने नहीं दिया। क्यों पता है? क्योंकि किसी के दिमाग में एप्लीकेशन नहीं आता। सब लोग परमुटेशन कम्बिनेशन बेसिक जानते होते हैं, लेकिन परमुटेशन कम्बिनेशन जानने के अलावा उसका एप्लीकेशन क्या होगा ये सीखना बहुत जरूरी है। और जब तक ये समझ नहीं आती कि एप्लीकेशन कैसे डील करेंगे, एप्लीकेशन कहां कहां हो सकती है और क्यों और कैसे इस्तेमाल करना है इस ज्ञान का जो अभी आप नॉलेज ग्रेन करोगे, तो ये क्वेश्चन बनता नहीं। अब जरा ध्यान से देखिए, अगर यहां से वो जा रहा है, ये पाथ दिखाया गया वन, अगर इसको एक स्टेप मान ले, वन स्टेप है, तो एक स्टेप, दो स्टेप, तीन, चार, पांच, छह, सात, आठ, आठ स्टेप जा रहे हैं, आठ स्टेप जा रहे हैं। आपको समझने के लिए इसको थोड़ा और छोटा कर देता हूं क्वेश्चन को, आप चाहें तो इसको यहां तक कर सकते हैं और इस क्वेश्चन को हम ऐसे भी कर सकते हैं, कितने भी हो सकते हैं। आपको सोचने वाली बात नहीं है कि कौन सा करें कौन सा ना करें। मान लो यहां से ऐसे जाए और यहां से ऐसे चला जाए, ये भी पाथ हो सकता है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। कुछ भी हो, आप कितने भी होंगे, इस डिस्कशन के बाद कोई भी सवाल बना पाएंगे। तो यहां से अगर यहां जाए, यहां से यहां, यहां से यहां, ऐसे ऐसे जाकर के और यहां बी तक पहुंच जाए, तो कितने स्टेप चलने पड़ेंगे? देखो, वन, टू, थ्री, फोर, फाइव, सिक्स, सेवन, मतलब उससे सेवन स्टेप चलने पड़ रहे हैं जाने के लिए। कितने स्टेप चलने पड़ रहे हैं? सेवन। और सेवन स्टेप चलने के लिए वो कोई भी रास्ता अख्तियार करे, सेवन ही होगा अगर शॉर्टेस्ट पाथ कहें तो। कम से कम यहां से यहां चले जाए, तब भी इसको अगर एक स्टेप कैलकुलेट कर रहे हो तो वन, टू, थ्री, फोर, फाइव, सिक्स, सेवन होगा। यहां से ऐसे जाए, ऐसे जाए, तब भी क्या होगा? वन, टू, थ्री, फोर, फाइव, सिक्स, सेवन, तब भी सेवन ही होगा। चाहे कोई भी रास्ता अख्तियार करे, यहां से ऐसे जाए, वन, टू, थ्री, फोर, फाइव, सिक्स, सेवन, तो यह सात स्टेप से कम स्टेप में पॉसिबल ही नहीं है कि वो ए से बी पर चला जाए। सात से ज्यादा हो सकते हैं। अब आप पूछोगे सात से ज्यादा कैसे हो सकते हैं? हो सकते हैं, देखो दिखाता हूं मैं, सात से ज्यादा कैसे हो सकते हैं। यहां से जाए, एक, दो, तीन, चार, पांच, छह, सात, आठ, नौ, नौ स्टेप हो गए। नौ से भी ज्यादा हो सकते हैं, कैसे? देखो, वन, टू, थ्री, फोर, फाइव, सिक्स, सेवन, एट, नाइन, टेन, इलेवन, ट्वेल्व, थर्टीन, फोर्टीन, फिफ्टीन, ये भी हो सकता है। तो लंबा जा सकता है, पीछे मुड़े और नीचे आ गए, उससे पंद्रह से भी ज्यादा हो सकते हैं, कैसे? ये देखो, वन, टू, वन, टू, थ्री, फोर, फाइव, सिक्स, सेवन, एट, नाइन, टेन, इलेवन, ट्वेल्व, थर्टीन, फोर्टीन, फिफ्टीन, सिक्सटीन, सेवनटीन, एटीन, नाइनटीन, वो भी हो सकता है। तो सात स्टेप कम से कम ऐसा स्टेप होगा जिसमें वो ट्रेवल करके ए से बी पे जा सकता है। तो जितने ऐसे तरीके होंगे जिसमें सात और सिर्फ सात स्टेप लगेंगे, वो सारे के सारे शॉर्टेस्ट पाथ होंगे, है ना? अब सवाल ये है, वो कितने होंगे, सात स्टेप वाले कितने होंगे जिसमें हम ए से बी पर जा सकते हैं? सात स्टेप वाले कितने होंगे? यहां पर देखो, ये एक रास्ता मैं दिखाया है, इसमें दूसरा रास्ता मैं दिखा देता हूं जिसमें सात लगेंगे। ये यहां से यहां गए, यहां से ऐसे, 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 ये भी साथ ही रहेगा, वन, टू, थ्री, फोर, फाइव, सिक्स, सेवन, यहां से ऐसे, एक, दो, तीन, चार, ये वन, टू, थ्री, फोर, फाइव, सिक्स, सेवन, ये भी साथ ही है। ऐसे कितने हैं इसकी संख्या को ज्ञात करनी है, गिन के, काउंट करके। अगर कोई चाहे किस सवाल का जवाब दे दे तो असंभव है, लगभग असंभव है। क्या तो कोई रास्ता दूसरी बार गिनी जाएगी, दो दो बार, तीन तीन बार गिना जाएगा एक ही रास्ता, या कोई रास्ता छूट भी जाएगा, तो एक करेक्ट आंसर आना पॉसिबल नहीं है। इसलिए इस क्वेश्चन का आंसर देने में लोगों को दिक्कत होती है और लोग आंसर नहीं दे पाते। तो सवाल है कि ऐसा क्वेश्चन कंपटीशन में आ जाए तो क्या करें और क्यों करें, कैसे पता चलेगा? अगर हम इस रास्ते को, जो ये रास्ता दिया हुआ,
फिर हॉरिजॉन्टल वर्टिकल हॉरिजॉन्टल वर्टिकल हॉरिजॉन्टल, तो आपको लगेगा कि ये एक अरेंजमेंट है एच बी एच बी एच बी और एच की अरेंजमेंट है नहीं। अगर हम कोई दूसरा रास्ता देखें जैसे यहां से जाए यहां सीधे, तो ये हो गया वर्टिकल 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 हॉरिजॉन्टल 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 नहीं, तो ये हो गया वर्टिकल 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 हॉरिजॉन्टल हॉरिजॉन्टल हॉरिजॉन्टल। या ऐसे अगर जाए यहां से यहां सात स्टेप, तो क्या होगा हॉरिजॉन्टल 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 फिर ये वर्टिकल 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 ऐसा रहेगा। इसका मतलब हुआ, इसका क्या मतलब हुआ, इसका मतलब ये हुआ कि चार एच हॉरिजॉन्टल और तीन वर्टिकल की जितनी अरेंजमेंट पॉसिबल है वो एक नया पाथ देगा। जैसे एग्जांपल के तौर पे मान लो कि मैं ये कहूं कि एच एच वी एच एच वी ये कौन सा अरेंजमेंट होगा और वी यहां पे कौन होगा, तो देखो ये कोई अरेंजमेंट है क्या, यस देखो कौन सा अरेंजमेंट है वी वर्टिकल ये ठीक है, फिर दो एच यस ये दो, फिर दो ए बी यस ये दो एच ये और एक बी ये आगे बढ़े। तो कहने का मतलब है कि जितनी अरेंजमेंट इनकी हो सकती है उतने पाथ होंगे और सारे के सारे चूंकि सात स्टेप इक्वल डिस्टेंस ट्रेवल करेंगे तो इसलिए सब क्या होगा शॉर्टेस्ट पाथ होगा। तो चार एच और तीन वी को अरेंज करने के लिए कितने तरीके हो सकते हैं ये बात हमें सीखनी है। और ये कैसे सीखोगे, हमें पता है 4H आर सिमिलर टाइप 1 2 3 4 दे आर सिमिलर टाइप, 3V आर वर्टिकल दे आर सिमिलर टाइप, V फॉर वर्टिकल चाहे कहीं भी वर्टिकल मूवमेंट करें। इसका मतलब हुआ कि 4H और 3V को अरेंज करने के कितने तरीके होंगे, 4H और 3V को अरेंज करने के कितने तरीके होंगे, 1 2 3 4 5 6 7 7 factorial number of ways is the given by arrangement of number of ways is given by arrangement of 4H and 3V and that can be arranged, इसको अरेंज कर सकते हैं 7 factorial divided by 4 factorial into 3 factorial, 7 factorial is nothing else 7 into 6 into 5 into 4 factorial divided by 4 factorial and 3 factorial 3 into 2. So 4 factorial 4 factorial cancel out, 3 into 2 6 6 cancel, 7 into 5 kitna ho gaya ye 35. So 35 ways are there in which a person can reach from A to B with shortest path. Theek hai, 7 factorial ho sakta hai divided by 4 factorial into 3 factorial, to ye hoga 35 tarike 35 tarike jisse koi aadmi A se B par ja sakta hai aur is tarike se is question ka answer likha ja sakta hai। agar pehla jo humne banaya tha ki ek aur kiya tha, agar maan lijiye yahan par ek aur ho jata jaise ki pehle humne kiya tha ki ek aur horizontal path hota aur B yahan pe aata to kya hota, तब क्या आंसर होता, एक दूसरा सवाल बन गया समझ लीजिए, 1 2 3 4 चार के बजाय 5H होता, V तो तीन ही रहता, तो 5H और 3V को बनाने के तरीके कितने होते, तब नंबर ऑफ अरेंजमेंट हो जाता, अरेंजमेंट होता तब नंबर ऑफ अरेंजमेंट होता 8 फैक्टोरियल अपॉन 5 फैक्टोरियल इनटू 3 फैक्टोरियल, तब होता 8 इनटू 7 इनटू 6 इनटू 5 फैक्टोरियल, नीचे 5 फैक्टोरियल रहने देंगे 3 into 2, 5 factorial से 5 factorial cancel हो गया, 3 into 2, 6 से 6 cancel हो गया, 7 into 56 आंसर आ जाता, तब question का answer 56 आता, और ऐसे 35 आएगा, दो सवाल एक जैसे, कैसे करने हैं, इस तरह के सारे सवाल को solve करने का ये best तरीका है, लेकिन ये बात किसी के दिमाग में जल्दी आती नहीं, हम बहुत सारे ऐसे कंसेप्ट देंगे आपको जिससे आपको पता चलेगा कि जो आप सीख रहे हैं उसका एप्लीकेशन क्या क्या हो सकता है, और उसको धीरे धीरे अप्लाई करेंगे तो आपको बहुत मजा आने वाला है इस टॉपिक में। आई होप आप ये बात समझ गए होंगे और आपको अच्छी तरह से ये बात समझ में आ गई होगी, राइट आ गई ना, आई नहीं आई, आ गई ना, हाँ तो आ गई तो बहुत अच्छी।
Balancing Academy on YouTube, and be a regular to watch all the previous video. Before watching all the previous video, it is not suggested to watch this video, right? Because you are not able to understand it. So unless you watch the prior video, you are not suggested to watch the video which is coming on later on. So keep watching. Thank you. Thank you very much. Thanks a lot.